आप लोग देखिए सुपर व्लॉगिंग। तो यार गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि अपने फेवरेट के बीच ट्रस्ट कैसे बिल्डअप किया जाए। तो दैट्स सो सिंपल। देखिए, मैं आपको पहले ऑर्डर बताता हूँ। देखिए, मेरे हिसाब से मेरा ट्रस्ट बिल्डअप है, मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए, सोचिए आपने कोई सा भी फेवरेट बजी हो गया, जो भी सा आपका फेवरेट हो, तो मेरी बात सुने। सबसे पहले आपने क्या करना है, उसको 1 डे का स्टे देना, उसको कुछ नहीं कहना। फिर अगले दिन क्या करना है, अगले दिन आप लोगों ने उससे बातें करनी है। तो ऐसा उसको बातें करनी है, उसको इजी करना है अपने साथ। फिर उस थर्ड जो डे है ना, तब आपने पिंजरे के अंदर हाथ डालना है और उसके हाथ में उसका खाना नहीं जो होता फिर करना है। अगर वो आपको काटने की कोशिश करेगा, काटेगा, तो आपने हाथ पीछे करने, उसको डांटना है, समझाना है कि ऐसे नहीं करते। फिर आपने एक कंटिन्यूसली जब आपके हाथ से खाना खाएगा और जब खाता रहेगा, और एक दिन जब आप हाथ आगे करेंगे उसके सामने और आपके हाथ में आके बैठ जाएगा, तो उसका मतलब उसके और आपके बीच में ट्रस्ट बिल्डअप हो चुका है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। अभी ये सारी मैंने अपने तो पे इसको करीबन मुझे 8 to 7 मंथ्स हो गए मेरे पास है, और बहुत अटैच है, यानी कि बहुत बातें भी करते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये देखिए, अब मैं इसको रोज फील करता था जब से आए। तो देखिए, अब मैंने इसको ऊपर किया, देखिए आ गया। देखिए, जब आपका पैर जब तक आपके ऊपर नहीं आएगा तब तक आप इसको यानी कि बोलना नहीं सिखा सकते, तब तक नहीं बोलेगा। ठीक है, ये मेरे ऊपर बैठा हुआ है क्योंकि उसको मेरे पे ट्रस्ट है। कोई और बंदा होगा उसके पास नहीं जाएगा जब तक मैं उसको उसके ऊपर नहीं छोड़ूंगा कि जाओ उसके पास। मैं जब तक हाथ नहीं करूँ किसी और के पास नहीं जाएगा। तो गाइस, अभी मैं तो उसको और भी ट्रेनिंग दे दी है, आपको भी सिखाऊंगा। तो ऐसे ही ट्रस्ट बिल्डअप होता है। तो देखिए, अब आप लोग कहेंगे कि जी अब चलो ट्रस्ट बिल्डअप कर लिया, समझ गए हैं, लेकिन आप लोगों ने बिल्कुल भी अगर आप लोगों ने उसको खाना खिलाते हो, अगर उसको ज़रा सा भी टच करने की कोशिश की, वो कभी ट्रस्ट बिल्डअप नहीं होगा। वो आप गलत कर रहे हैं। अगर वो काटा, आपने उसको बातें करनी है कि ऐसे नहीं करते। जो भी इसका नाम है, इसका नाम मिट्ठू है, आपने कहना है मिट्ठू ये नहीं करना, नहीं ये चीज़ ठीक नहीं है, ऐसे नहीं करना, आइंदा नहीं करोगे मैं तो मैं डांटूंगा, मारूंगा। फिर उसको ऐसे बोलता, हर दफ़ा करेगा तो उसको ऐसे ही कहना है। तो ये भी मेरे साथ ऐसे ही, मैंने उसको ऐसे भी बिल्कुल और ये हर सारी चीज़ बोलता है। वो इधर आओ बोलता है, अहमद बोलता है। मेरी मॉम नहीं है, उनको बोलते हैं अम्मा वो इधर आ, बहुत चीज़ें बोलता है। और आपको पता है, ये उल्लू की आवाज़ें, कोयल की आवाज़ें, बहुत आवाज़ें निकालता है। ट्रस्ट बिल्डअप पहले कर लें, फिर अगर रुके, अब मैं आपको एक चीज़ बतानी है। अब मेरी बात सुने, ट्रस्ट बिल्डअप हो गया, अब उसके बाद बातें ऐसे सिखानी है उसको, लेकिन बोलना वर्ड्स कैसे सिखाना है। अगर आप इस वीडियो में 1 के लाइक्स देंगे तो इसका पार्ट 2 आएगा, वरना मैंने नहीं लाना। 1 के लाइक्स दें, 1 के लाइक्स का गोल है, फिर पार्ट 2 आएगा कि इसको कैसे बुलाना, यानी कि इसको बुलाना कैसे सिखाना है, इसको टेम कैसे करना है। टेम तो ये है यानी कि जैसे उड़ के आपके ऊपर बैठेगा, वो मैं अभी इसको सिखा रहा हूँ। अभी क्या है ना, ये तो वाला डरता है, ये अभी पिंजरे में रहता था ना, इसको जिसके पास ही लगे पिंजरे में, तो कभी भी याद रखें जो भी पैरट यानी कि ये 1 साल से पिंजरे में है। अब जब मैंने खरीदा तब इसको बाहर की आदत, जो भी पैरट हो दुकानदार से आपने पूछना इसको आप बाहर घुमा, तो यानी कि पिंजरे से बाहर निकालते थे। अगर कि नहीं तो उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा उड़ने में, सीखने में। अब देखिए, मैं इसको उड़ाता हूँ, गिर जाता है। अभी इसको सीख रहा है ये। अब आपको पता है, ये देखिए मुझे काटता भी नहीं है, बोला क्यों? क्योंकि मेरे उसके बीच ट्रस्ट बिल्डअप है। अब आप सोचेंगे मेरे पास इसलिए नहीं काट रहा है ना। अगर आपको लगता है तो मैंने इसको रखा, सिंपली रख दिया मैंने इसको। अब ये देखिए, ये देखिए कुछ नहीं कर रहा। ये देखिए, अगर आपको मैं तसल्ली के साथ दिखा देता हूँ कि कुछ नहीं कर रहा है। देखिए, आपको मैं एक दफ़ा तसल्ली के साथ दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मेरा मुंह है, ये देखिए कुछ नहीं कर रहा, मुझे कुछ नहीं हो रहा। तो मैं आपको ये देख बोलने लगी है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे। अगर आपको लगता है इसने ज़ोर से काटा है, मैं बस बर्दाश्त कर रहा हूँ, तो मैं फिंगर देख रही, कोई निशान पड़ा, कोई भी पड़ा, तो बस यही है आज के लिए। बस इतना ही, 1 के लाइक इसका गोल है, फिर पार्ट 2। अल्लाह हाफिज़ गाइस, सब्सक्राइब।